दर्शक बंधु पुणी थे नुआ भिडियो रे आपण मानकु स्वागत जनाऊँगी। पुणी थे आज भिडियो रे आपण मानक पई नुआ अपडेट टी नहीं आसी। तो अपडेट टी होची पीएम आवास घर को लेकिन जदि आपण माने पीएम आवास घर एप्लाई करिसेंती तेबे आपण माने घर सहित आपण माने मागणा रे बाली मध्य पाई परिबे। सरकार बड़ घोषणा करिसेंती आपण माने पीएम आवास घर पई मागणा रे बाली पाई परिबे। तो चलंतु कोन रहिछि संपूर्ण अपडेट टी को जानि नबा। सेति पई वीडियो टी को शेष पर्यंत देखिबे, पूरा डिटेल्स रे जानि परिबे। ता सहित चैनल रे जदि नुआ आइचंती वीडियो को लाइक कर नेबे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल रे सिलेक्ट करके रखिबे। कहीं ना मु जेतेबेले भी आपण मानक पई एमती नुआ नुआ अपडेट नहीं आसबि तो सर्वप्रथमे आपण माने जानि पारिबे। तो सेति पई वीडियो को लाइक कर नियंतु, चैनल को सब्सक्राइब करके रखंतु, बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल रे सिलेक्ट करके रखंतु। तो चलंतु जानि नबा पीएम आवास घर पई आपण माने केमिति मागणा रे बाली पाई पारिबे, कोन रहिछि संपूर्ण अपडेट को चलंतु पूरा डिटेल्स रे जानि नबा। दर्शक बंधु एठी देखंतु एणिकी आवास घर तैयारी पई मागणा बाली देबे सरकार। पीएम आवास योजना रे घर पई मागणा बाली मिलिबो। घर तैयारी पई राज्य सरकार 2 ट्रैक्टर बाली देबे बोली निष्पत्ति होईची। ए नै राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी सूचना दैछंती। ए नै परमिट इशू हेबो। ड्राफ्ट प्रस्तुत होईची बाली उठाण पई हाइबा बदल रे अन्य गाड़ी व्यवहार हेबो बोली मंत्री कहिसंती। दर्शक बंधु अपडेट को आपण माने संपूर्ण भाव रे बुझी पारिथिबे जे आपण माने हाइबा गाड़ी रे आपण माने बाली आनी पारिबेनी। आपण माने जो छोटो गाड़ी ट्रैक्टर मिनी ट्रैक्टर ए सब रे आपण माने बाली आनी पारिबे। जदि आपण माने पीएम आवास घर पाइचंती मागणा रे 2 ट्रिप बाली आपण माने पाई पारिबे। दर्शक बंधु ये थिला आज अपडेट टी केमिति लागिला निहाती कमेंट बॉक्स रे कमेंट करिवे। वीडियो को लाइक करनबे, चैनल रे जदि नुआ आइचंती चैनल को मध्य सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल रे सिलेक्ट करके रखिबे। आउ हां ए वीडियो टी को आपनकर सांग साथी सहित शेयर करिवे जहा कि सेमान भी सठिक समय रे सठिक इन्फॉर्मेशन पाई पारिबे। तो दर्शक बंधु आज पई एते कि पुणी देखा हबो नेक्स्ट वीडियो रे।